हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एलर्जी। जो हर घर में एक ऐसा टैबलेट के बारे में हम आपको बताने वाले हैं जो अगर आप घर में रखेंगे तो आपको डॉक्टर के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्तों। वो टैबलेट का नाम है सेटरेजिन। मात्र एमआरपी 19 से 20 रुपये के आसपास में उसका एमआरपी है। आप किसी भी मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। हाँ, ध्यान रहे, अगर आपको छींक ज़्यादा आ रहा हो, नाक से पानी आ रहा हो, तो अगर ज़्यादा आ रहा है तो 2 टाइम लें, अगर कम आ रहा है तो 1 टाइम लें। और सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात, अगर शरीर में चिनचिनाहट भी हो रही हो तो उस सेटरेजिन को आप आसानी से खा सकते हैं। और एक बात और, आप खाली पेटे सेटरेजिन को मत